कर लो। ये कौन सा यूरो 5 वाला है या अभी दूसरा ही यूरो 2 वाला है? कितने का डाला? यानी कि 13.5 लीटर के करीब। सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अरसलान अहमद एंड यू आर वाचिंग पीके बाइक्स। तो फ्रेंड्स, ये रिव्यू तो मैंने आपके लिए बहुत पहले लेकर आना था, लेकिन थोड़ा सा इशू हो गया था। मेरी नानू की डेथ हो गई थी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरी नानू के लिए दुआ कीजिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआ कीजिए। तो आज आपके लिए ये रिव्यू लेकर आया हूँ और इसका आज मैंने कंप्लीट रिव्यू लिया है और उसके साथ साथ रोड टेस्ट भी इसका किया है। ये एक रोड टेस्ट था, लेकिन इसमें थोड़ी सी मैंने कोशिश की कि इसको चेक तो करूँ कि टॉप स्पीड कितनी गई। टॉप स्पीड तकरीबन 100 तक गई है, लेकिन इसकी एक टॉप स्पीड हम पहले भी चेक करेंगे जब इसकी जो रनिंग है वो पूरी नहीं हुई होगी। जब 5000 की इसकी रनिंग पूरी हो जाएगी, ऑयल वगैरह चेंज कराने के बाद इसकी दोबारा एक टॉप स्पीड चेक करेंगे, इसकी फ्यूल एवरेज वगैरह चेक करेंगे। और इसके ऊपर अब मैं आपको तकरीबन 3-4 वीडियो 5 वीडियो आपके लिए आती रहेंगी। इसके साथ साथ इसको हम इसकी जो राइड है वो इसको मरी भी लेकर जाएंगे और चेक करेंगे कि चढ़ाई पर इसका रिस्पॉन्स कैसा है। एक बंदे के साथ या 2 बंदों के साथ हम जाएंगे। खैर, ये चीज़ें थोड़ी सी लेट होंगी क्योंकि इसकी पहले मैं कोशिश करूँगी 2000 या 3000 रनिंग पूरे करने के बाद ये टेस्ट वगैरह इसके ऊपर आपके लिए मज़ीद लेकर आऊँ। तो फिलहाल आप ये रिव्यू एंजॉय कीजिए जहाँ पर हमने इसका रोड टेस्ट भी किया। लास्ट में बात करेंगे इस प्राइस के बारे में, लेंगे इस बाइक का थोड़ा सा रिमांड। तो फिलहाल आपका कीमती टाइम जाए कि वे चलते हैं अपने इस रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है आपके Yamaha Yb125Z DX मॉडल की फ्रंट की लुक। यहाँ पर सबसे पहले आप देख सकते हैं लाइट आपको वही पुरानी वाली ओल्ड शेप वाली मिल जाती है, जहाँ पर आपको हेलोजन बल्ब मिलता है। एक आपको इसमें DRL की ऑप्शन मिलती है जो कि मैं आपको चलाकर चेक करो और इसकी आप ब्राइटनेस वगैरह देख सकते हैं। उसके साथ आपको हेडलाइट की ऑप्शन मिलती है। उसके साथ साथ आपको डिपर का ऑप्शन तो नहीं मिलता, लेकिन हाई एंड लो बीम का ऑप्शन है वो आपको मिलता है, जो मैं आपको चलाकर चेक कर रहा हूँ। इसकी ब्राइटनेस वगैरह आगे हम जाकर राइड टेस्ट में चेक करेंगे कि इसकी ब्राइटनेस कैसी लगती है। नीचे आ जाएँ तो यामाहा का जो आप ये देखते हैं गोल्डन कलर में इन्होंने कर दिया है। ये पहले के बाइक्स में आपको सिल्वर नज़र आता था, ये एक बहुत बड़ा बेसिक चेंज इसमें आया है। उसके साथ साथ इसकी ब्राइटनेस वगैरह के साथ आप इसके जो इंडिकेटर की ब्राइटनेस है वो भी आप देखते हैं। छोटे से शुरू से यामाहा छोटे इंडिकेटर दे रहा है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी की इसके इंडिकेटर से। पार्ट्स जो हैं यामाहा के महंगे तो हैं, लेकिन अच्छी क्वालिटी भी इसमें देखी जाती है। उसके साथ आप इसके फ्रंट सस्पेंशन वगैरह देख सकते हैं। यहाँ पर दूसरे मॉडल्स में देखा जाए तो एक बूट कवर लगा होता है, लेकिन इसमें नहीं दिया गया। फ्रंट पर आपको हार्ड प्लास्टिक करेक्टर का मडगार्ड मिल जाता है। इसके साथ साथ आप इसके फ्रंट टायर की ग्रिप वगैरह भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात कर लेते हैं इसके फ्रंट टायर की। आपको बताता चलूँ जो इसमें बेसिक चेंजेस आई हैं वो इसमें आपको
अलॉय रिम मिले और डिस्क ब्रेक मिली। तो फ्रंट टायर के साइज़ की बात करें तो 2.75 का आपको इसका फ्रंट टायर मिल जाता है, उसके साथ साथ 18 इंचेस के आपको अलॉय रिम्स मिल जाते हैं। डिस्क ब्रेक की बात करें तो यहाँ पर आपको सिंगल पिस्टन कैलिपर सिस्टम की सिंगल डिस्क ब्रेक आपको मिलती है। उसके साथ साथ इस जो बाइक में जो टायर्स यूज़ हो रहे हैं वो किसी भी किस्म के ट्यूबलेस टायर नहीं, लेकिन आप इसमें ट्यूबलेस टायर डलवा सकते हैं। और ये जो टायर यूज़ हो रही है ट्यूब वाला टायर है, इसके साथ सर्विस कंपनी जो है इसको यामाहा वालों को ये टायर बनाकर दे रही है, यानी कि अगर आपको टायर चाहिए हो तो आप सर्विस का टायर भी लेकर इसमें लगा सकते हैं। बैक टायर की बात करें तो यहाँ पर भी आपको अलॉय रिम मिलता है और ये DX मॉडल में बेसिक चेंज ये अलॉय रिम्स के किए गए हैं और डिस्क ब्रेक का किया गया है। बैक पर अगर आपको ब्रेकिंग सिस्टम की बात की जाए तो यहाँ पर आपको ड्रम ब्रेक्स मिलती है और ये कुछ कोड अलॉय रिम के ऊपर लिखा आ रहा है, जिसको आप स्टॉप करके इसका स्क्रीनशॉट लेकर इसको चेक कर सकते हैं कि अगर आपको लगता है कि इसके अलॉय रिम ओरिजिनल नहीं है तो ये कोड आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, जहाँ से आपको ये पता लगेगा कि ये जो अलॉय रिम है ये YBR वाले अलॉय रिम इसमें लगाए गए हैं। और टायर साइज़ जो बैक में आपको बताना भूल गया, 90/90/18 का बैक टायर यहाँ पर आपको मिला। ऑन कर लिया हमने यहाँ पर अपना स्पीडोमीटर, जहाँ पर आपको एनालॉग टाइप टोटल एनालॉग टाइप स्पीडोमीटर मिलता है। थोड़ी सी डिजिटल पोर्शन भी है इसमें, जहाँ पर आपको गियर इंडिकेशंस के ऑप्शंस मिलती हैं। और गियर इंडिकेशंस को मैं ऑन करके चेक करवाता हूँ, जहाँ पर आई थिंक इसको स्टार्ट करके आपको जो है गियर की पोजीशन वगैरह नज़र आएगी। तो मैं अभी बाइक को स्टार्ट कर लिया मैंने और यहाँ पर ये देख सकते हैं कि पहला गियर अगर आप लगाते हैं तो यहाँ पर आपको 1 लिखा आ जाता है। ये छोटी सी डिब्बी आप देख रहे हैं, यहाँ पर अभी 1 लिखा आ जाएगा। मैं इसको गियर में डाल रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पर 1 लिखा आ गया। बाकी हम इसको टोटल राइड टेस्ट में चेक करेंगे। सबसे मज़े का फीचर इसमें कि आपको फ्यूल गेज की ऑप्शन जैसी चीज़ भी इसमें आपको मिलती है। इंडिकेटर के लिए अलहदा इसमें मीटर में बल्ब लगाया गया है, डिपर के लिए अलहदा लगाया गया है, यानी कि आप हाई एंड लो बीम हाई बीम करते हैं तो इसमें शो होता है। ये देखिए ब्लू लाइट शो हो रही है। तो जो ऑप्शंस इसमें हमें मिलती हैं वो फ्यूल गेज, इंडिकेटर, इसके अलावा मतलब सब ऑप्शंस हैं। मीटर में डिजिटल स्पीडोमीटर नहीं है, आपको एनालॉग स्पीडोमीटर इसमें मिल जाता है। 120 किलोमीटर/आवर की इसकी टॉप स्पीड जो है वो शो की गई है, लेकिन अभी ये न्यू बाइक है तो इसकी भी मैंने खैर टॉप स्पीड तो उस तरह से चेक नहीं की जिस तरह मैं चेक करता होता हूँ। इंशाल्लाह आपके लिए एक और वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें हम इसकी जो है सही से टॉप स्पीड चेक करेंगे, जिसमें जब इसकी रनिंग पूरी होगी तब इसकी टॉप स्पीड चेक की जाएगी, इसकी फ्यूल एवरेज चेक की जाएगी। राइट ग्रिप की बात कर लें तो हेडलाइट की ऑन ऑफ, इसके साथ साथ जो DRL लाइट है उसके ऑन ऑफ का ऑप्शन, मीटर की लाइट का ऑन ऑफ ऑप्शन मिल जाता है। साइड मिरर्स आपको इसमें मिल जाते हैं और कंप्लीट बाइक आपको जो है करके शोरूम से दिया जाता है। और ये काफ़ी अच्छी बात है कि शोरूम में जो यामाहा का जो बाइक है वो आपको अभी ये मतलब मार्केट में थोड़ा सा मसला चल रहा है, लेकिन फिर भी अगर आप इस बाइक की मज़ीद कोई डिटेल लेना चाहते हैं तो काजी ऑटोज से आप ये ले सकते हैं। ये बाइक मैंने काजी ऑटोज से लिया है। इनके पास इस बाइक की बहुत अच्छी इंस्टॉलमेंट प्लान्स वगैरह भी हैं। ये आप यहाँ पर रोक कर स्क्रीनशॉट लेकर इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इनसे रब्ता कर सकते हैं। अगर आपको ये बाइक चाहिए तो ये आपको बाइक भी अवेलेबल करके दे सकते हैं। लेफ़्ट ग्रिप की बात कर लें तो यहाँ पर आपको जो है एक ऑप्शन मुझे मिसिंग लगी, वो डिपर की ऑप्शन लगी, लेकिन फिर भी इसमें हाई एंड लो बीम की ऑप्शन है, ऑटो इंडिकेटर की ऑप्शन है, नीचे आपको हॉर्न की ऑप्शन मिल जाती है। लेकिन राइट ग्रिप में मुझे जो मिसिंग लगा बटन वो इसका किल स्विच का बटन था। मैं बार बार राइट ग्रिप से किल स्विच समझ के ऑफ करने की कोशिश करता था, लेकिन फिर मुझे याद आता था कि इसको की से ही ऑफ किया जाता है। टैंक की बात कर लें तो टैंक के वही ओल्ड ग्राफिक्स आपको मिल जाते हैं, लेकिन एक एडिशन DX का किया जाता है। DX मीनिंग ये डिलक्स मॉडल आपको यहाँ पर मिलता है। उसके साथ साथ इसके टैंक में आप 13 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं, लेकिन शुरू में आपने देखा जो मैंने एक छोटा सा क्लिप चलाया था उसमें इस बाइक में तकरीबन 13.21 का इसमें लीटर का पेट्रोल डल गया था और तकरीबन 1380 रुपये में इसका टैंक फुल हो गया था। उसके साथ आप इसकी सॉफ्ट सीट देखते हैं, काफ़ी अच्छी सॉफ्ट सीट है। और इस बाइक को मैंने चलाया, राइड टेस्ट किया यार, मैं इस चीज़ का कैसे आपको बताऊं, मैं कसम उठाने के लिए तैयार हूं कि किसी भी किस्म की कोई वाइब्रेशन, कोई थकावट, कुछ नहीं। अगर मैं अपने घर से F9 पार्क तक अगर मैं सफ़र करता 70 पे या 125 पे, तो यकीन करें मैं जब बाइक से उतरता हूं तो बाइक की तो एक अलहदा वाइब्रेशन हो रही होती है, तो मेरे पिछवाड़े में एक अलहदा से वाइब्रेशन फील हो रही होती है। यहाँ पर आपको बता दूँ कि ये बाइक मैंने काजी ऑटो से लिया है और ये बहुत अच्छे आसान ईजी इंस्टॉलमेंट प्लान देते हैं। ये नीचे उनके नंबर्स आ रहे हैं, रोक कर स्क्रीनशॉट लें और उनसे रब्ता कीजिए। उसके अलावा बैक पर आपको हार्ड प्लास्टिक का एक मड गार्ड मिल जाता है। उसके साथ साथ आप इसके बैक टायर की ग्रिप वगैरह भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड मज़ीद डिटेल में जाएँ तो अभी हम बात कर लेते हैं इसके इंजन की। आपको बताता चुनिए इस बाइक में हमें जो इंजन मिल जाता है। इंजन की बात करने से पहले आपको बता दूं इसका जो कार्बोरेटर है ये एक बटरफ्लाई कार्बोरेटर है और इसकी फ्यूल एवरेज बहुत कमाल की है, बहुत मज़े की है। मैंने आपको टैंक में बताया कि यार टैंक में 13.2 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं, लेकिन वहाँ पर मैंने आपको एवरेज नहीं बताई। अगर आप इस बाइक को शॉर्ट पर चलाते हैं तो ये बाइक 30 to 35 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। अगर लॉन्ग पर चलाते हैं तो ये बाइक आपको तकरीबन 40 to 45 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। काफ़ी अच्छी
फ्यूल एवरेज है इसकी। और यहाँ पर आपको बता दूँ इसमें जो इंजन आप डालते हैं वो 1 लीटर वाला इसमें इंजन ऑयल डलता है। रिकमेंड तो वैसे यामा वाले कहते हैं कि हमारा यामा लूप डलवाएं, लेकिन मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड करूँगा कि आप अगर आपको याद नहीं रहता कि मैंने कितना बाइक चला लिया कितना नहीं, तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि लिक्विड मोली सबसे बेस्ट ऑयल इस टाइम जा रहा है, लेकिन हो ओरिजिनल। ब्रेकिंग सिस्टम आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा, एक बिल्ड क्वालिटी की अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी, बेहतर है। वाइब्रेशन वाली मशीन नहीं है। बैलेंसर शाफ्ट आपको इसके इंजन में मिल जाता है। इंजन जो इसमें यूज़ हो रहा है उसका बारे में आपको बता दूं कि ये एक 125cc 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर SOSC की टेक्नोलॉजी, यानी कि सिंगल ओवरहेड कैम की इसमें टेक्नोलॉजी जो है यूज़ हो रही है। 2 वॉल्व पर ये मुश्तमिल है। ये एक एयर कूल्ड इंजन है। उसके साथ साथ आपको CDI इग्निशन का भी इसमें, यानी कि कैपेसिटेड डिस्चार्ज इग्निशन का इसमें आपको ऑप्शन मिल जाता है। उसके साथ साथ अगर इसके ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर ली जाए तो इस बाइक में तकरीबन 150 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। गेयर्स की ऑप्शन काफ़ी अच्छी है। गेयर्स सारे के सारे फॉरवर्ड कर दिए गए हैं, यानी कि यहाँ पर होंडा की मार्केट गिराने के लिए आपको सब के सब गेयर्स जो हैं वो फॉरवर्ड मिलते हैं। पहले इस बाइक में रिटर्न शिफ्ट की ऑप्शन आती थी। काफ़ी लोगों की क्वेश्चन होता है कि क्या अब रिटर्न शिफ्ट की ऑप्शन आ रही है जी में या नहीं, तो यहाँ पर आपको ये चीज़ वाज़िया कर दूँ कि यामाहा YB125Z में अब किसी भी किस्म की कोई भी रिटर्न शिफ्ट की ऑप्शन नहीं आ रही। तो यहाँ पर आपको इसका साइड कवर भी ओपन करके दिखा देता हूँ। थोड़ा सा मैंने कैमरा भी पकड़ा हुआ है और इसको मैं ओपन कर रहा हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि कैमरे के साथ साथ आपको इसका प्रॉपर इसको ओपन करके दिखा दूँ। थोड़ा सा ज़ोर लगेगा लेकिन हो जाएगा। ये देखें, ये ओपन हो गया है। और अंदर से आपको दिखा देता हूँ कि इसमें जो बैटरी यूज़ हो रही है वो नेशनल कंपनी की है। 12N5/3B की इसमें जो बैटरी है वो यूज़ हो रही है। उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि इसके अंदर से जो क्वालिटी है, इसके अंदर क्या चीज़ है क्या नहीं, खैर किसी भी आपको रिव्यू में इतना अंदर नहीं ले जाया जाता, लेकिन हम आपको एक एक चीज़ दिखाएंगे। उसके अलावा इसके अगर रेयर सस्पेंशन की बात करें तो उनको आप हार्ड एंड सॉफ्ट करने की कोशिश कर सकते हैं, यानी कि कोशिश नहीं आप खुद कर भी सकते हैं। मैंने इसको चलाया, मुझे थोड़ा से इसके जो सस्पेंशन है वो हार्ड लगे, और अगर मैं चाहूँ तो इनको सॉफ्ट वगैरह भी कर सकता हूँ। लॉन्ग सफ़र में अगर मैंने कहीं जाना है तो मैं इनको थोड़ा सॉफ्ट कर लूँगा, और लॉन्ग के लिए तो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। उसके अलावा फ्रेंड्स, आप लोगों ने हमें नीचे कमेंट्स करके बताना है कि ये एडिशनल जो चीज़ें हैं आपको कैसी लग रही हैं। और एक और नई चीज़ इस बाइक में हमें मिल रही है, वो है इसका मड फ्लैपर। और यहाँ पर अगर इसके मड फ्लैपर को आप चेक करते हैं तो ये एक रबड़ का मड फ्लैपर है। आप इसको काफ़ी जगहों पे लोग सोच रहे होंगे, जिन्होंने चेक नहीं किया इसको वो सोच रहे होंगे पता नहीं हार्ड प्लास्टिक है। नहीं, यहाँ पर आपको ये एक रबड़ का मड फ्लैप मिलता है जिसके ऊपर यामाहा लिखा हुआ है। यहाँ से पता लगता है कि एक छोटी से छोटी चीज़ के ऊपर भी यामाहा वालों ने अपनी स्टैंप लगाई है। इस चीज़ से पता लगता है कि कंपनी कितनी कारकर्दगी में है, कितना अच्छा काम कर रही है। ये नहीं कि पेज किसी और का लिया, चीज़ें किसी और के लिए और बाइक बना के ऊपर होंडा की स्टैंप लगा दी, लो जी ये होंडा का बाइक आ गया, ऐसा नहीं है। ये देखिए, आप यहाँ पर खुद ब खुद बिल्ड क्वालिटी पता लगती है। अब बात कर लेते हैं इसके बोर एंड स्ट्रोक की, और साथ साथ इसके हॉर्स पावर, टॉर्क एंड टॉप स्पीड के बारे में। अगर इस बाइक की बोर की बात करें तो 54.0 mm का बोर मिल जाता है। स्ट्रोक 54.0 mm का भी स्ट्रोक इसमें आपको मिल जाता है। बोर एंड स्ट्रोक दोनों सेम है। कंप्रेशन रेशियो की बात कर लें तो 10:0.1 का इसमें कंप्रेशन रेशियो आपको मिल जाता है। अगर इसकी टॉप स्पीड की बात कर लीजिए तो ये बाइक आपको तकरीबन 150 to 120 km/h देने की सलाहियत रखते हैं। साथ साथ बात करते हैं हॉर्स पावर की। हॉर्स पावर में देखा जाए तो 10.70 bhp की हॉर्स मिलती है, जो कि 6500 पे मिलती है। टॉर्क की बात कर ले तो 10.40 न्यूटन मीटर की इसमें आपको टॉर्क मिल जाती है, जो कि 4500 रुपये में मिलती है। आप सबका इस बारे में क्या कहना है नीचे हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। बिल्ड क्वालिटी, बाइक थोड़ा सा गंदा है। मुझे ये बाइक काफ़ी पहले मिल गया था। मेरी असल में फैमिली में एक डेथ हो गई थी, मेरी नानों की डेथ हो गई थी। उनके लिए मग़फ़िरत के लिए उनकी दुआ ज़रूर कीजिएगा, इसलिए मेरा ये रिव्यू लेट हुआ और उसके लिए मैं माज़रत ख्वाह हूँ। तो आप लोगों ने नीचे हमें कमेंट्स करके बताना है आपको हमारा रिव्यू कैसा लगा। तो अभी आपको लिए चलते हैं इसके साउंड टेस्ट की तरफ। लास्ट में बात करेंगे इसकी प्राइस के बारे में।
फ्रेंड्स आपने ये रिव्यू देखा, ये रोड टेस्ट देखा, ये राइड टेस्ट देखा, मुझे बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा ये बाइक। और शायद मैंने वीडियो में एक कसम खाकर एक बात भी की है कि इस बाइक में मुझे ज़रा भी थकावट फील नहीं हुई। ऐसा लग रहा था मैं किसी गाड़ी पर जो है वो सफ़र कर रहा हूँ या कोई गाड़ी चला रहा हूँ। गाड़ी में भी ऐसा ही होता है ना, जैसे आपको कोई वाइब्रेशन फील नहीं होती और आप इजीली आप कोई लंबा सफ़र भी करते हैं तो आपको वो मुश्किल नहीं लगता। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइस के बारे में और कंपेयर करेंगे इसको थोड़ा सा ओल्ड मॉडल से जो कि स्पोक्स रिम में आता है और अभी भी आ रहा है, डिसकंटिन्यू नहीं हुआ। तो यहाँ पर हम बात करें इसकी प्राइस के बारे में। इसकी जो प्राइस है वो है 1,63,500 यानी कि 1,63,500 रुपये। जल्दी से जाकर इस बाइक को परचेज़ कर लो क्योंकि कोई पता नहीं यामा वाले इसकी प्राइस कब अप कर दें, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ 12,500 रुपये के चेंज में आपको एक अच्छे जो YBR में जो अलॉय रिम आते हैं वो आपको मिल रहे हैं, एक अच्छी डिस्क ब्रेक मिल रही है। लेकिन इससे पहले जब लोगों ने इसको खुद अपने तौर पे चेंज किया था, मैंने एक वीडियो भी बनाई थी, उसमें लोगों ने इसको जब चेंज किया था तो उसमें तकरीबन इन्होंने 20 से 25,000 रुपये के सिर्फ अलॉय रिम लिए थे, 10 से 15,000 रुपये की इन्होंने डिस्क ब्रेक ली थी और इसको फिटिंग कराने में कम से कम तकरीबन 40 से 50,000 रुपये का खर्चा इनका हो गया था। तो इस खर्चे से बचने के लिए आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप ये YBZ जो अलॉय रिम एंड डिस्क ब्रेक वाला है काफ़ी अच्छा है और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी है। और राइडिंग के ऊपर मैं थोड़ा सा ये बताऊंगा कि चलाने में थोड़ा सा मुझे जो इसके सस्पेंशन है थोड़े से हार्ड फील हुए हैं, लेकिन मे बी ये न्यू बाइक है इस वजह से ऐसे हो रहा है। लेकिन इसमें आपको हार्ड एंड सॉफ्ट की ऑप्शन भी है, आप इसके सस्पेंशन को जो रियर सस्पेंशन उसको सॉफ्ट कर सकते हैं। बाइक की अभी की जो टॉप स्पीड है वो अभी तकरीबन 100 या 100 प्लस कर रहा है। उसके बाद आपको ये बता दूं कि बाइक की अगर रोड ग्रिप की बात कर ली जाए तो बाइक जब 100 या 100 प्लस से ऊपर जा रहा है या 100 के पास रहा है तो बाइक अपने आप को बिल्कुल सुन कर लेता है और बस कहता है यार मुझे छेड़ो ना, मुझे बस जाने दो। और जैसा कि मैंने एक बहुत पहले एक चाइना का जो था यूनाइटेड, मैंने उसकी रोड टेस्ट की थी तो मुझे ऐसा लग रहा था कि बाइक जो है ना वो ग्रिप नहीं ले रहा और बाइक को अगर मैं इससे और ज़्यादा मज़ीद भगाने की कोशिश करूँगा तो मेरा गिरने का या एक्सीडेंट होने का ख़तरा है। लेकिन इस बाइक पर मुझे ऐसी कोई भी फीलिंग्स नहीं आई। उसके अलावा मेरे आगे एक दम गाड़ी भी आई तो इसकी जो स्टॉपिंग पावर थी, इसकी जो ग्रिप थी काफ़ी अच्छी थी। और एक एहतियात आपको यहाँ पर बताऊंगा कि जो लोग पहले YBZ यूज़ कर रहे हैं वो तो आदी थे कि ड्रम ब्रेक के वो ड्रम ब्रेक एकदम से लगाते थे या उस तरह से यूज़ करते थे। उसमें भी काफ़ी लोगों के ये जो है कंप्लेन सुनने के लिए मिली थी कि अगला टायर जो है वो ड्रम ब्रेक में भी स्लिप हो जाता है। लेकिन अब आपने ज़्यादा एहतियात करनी है क्योंकि डिस्क ब्रेक जो है वो वहीं पर जाम हो जाती है, क्योंकि इसके डिस्क ब्रेक में किसी भी किस्म का कोई ABS सिस्टम नहीं है। इसलिए इस ब्रेक को आपने स्लाइटली यूज़ करना है, ये नहीं कि एकदम प्रेस कर दिया, आगे कोई आया तो एकदम प्रेस कर दिया, स्लाइटली यूज़ करना है। पहले तो कोशिश करें कि इतना यूज़ ना करें फ्रंट ब्रेक डिस्क ब्रेक का। अगर बहुत एमरजेंसी में आपको लगानी पड़ जाती है तो बिल्कुल स्लाइटली यूज़ करना है आपने इसको, और कोशिश करनी है कि रेयर की ब्रेक यूज़ करें या इंजन ब्रेकिंग आप यूज़ करें। और बहुत सी आफ्टर मार्केट चीज़ें इसमें लगाएंगे, लाइट्स लगाएंगे, ट्रैकर लगाने की कोशिश मैं करूँगा और बताऊँगा कि कौन सा अच्छा ट्रैकर है, कौन सा ट्रैकर इसमें लगाना चाहिए। उसके अलावा इसमें अलार्म सिस्टम लगाएंगे जिससे आप रिमोट से इसको स्टार्ट कर सकते हैं, रिमोट से इसको ऑफ कर सकते हैं और वाइब्रेशन उस रिमोट में होती है। और उस रिमोट में आपको इमोबलाइजर सिस्टम मिलता है, यानी कि रिमोट अगर आप बाइक के पास लेके जाएंगे तब जाके आपकी बाइक स्टार्ट होगी। ये ऐसे ऐसे फीचर्स इस बाइक में मैं करवाऊँगा, साथ साथ उनकी वीडियो बनाऊँगा और आपके साथ शेयर करूँगा। तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगा इस वक्त साथ कि अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।